सीखा ऐसा ही सीखा। आया इधर ये करो, दूसरे को देख के सीख गया है। कितने ऐसा साल पहले चालू किया आपने? हाँ, कितने साल पहले चालू किया मतलब? हम अबाउट 20-30 years old था अभी। आता सध्या राहायचा पत्ता बरोबर आहे? हो बरोबर बरोबर. कुछ काम नहीं आता है, जीरो हो गया मेरा। तो कौन, नोबडी इज बॉदर्ड अबाउट टाइपराइटर। इसको मांगता नहीं है, अभी कंप्यूटर का नाम है, मैनुअल टाइपराइटर कुछ नाम ही नहीं।